ओए होए होए होए, भाई इससे अच्छा साउंड दे रहा है तो। आवाज खोल दो, इससे इसकी 25 वॉल्यूम। ओए होए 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 होए, ओ भाई इसने तो यार मजा मान दिया यार। एक ही मेरी बेटी है जिसको साउंड से बहुत प्रॉब्लम है, ये देखो वहाँ बज रहा है। क्या कहना चाह रहे हो आप? बंद कर दूँ? आप समझ सकते हो जब बच्चे को इतनी दिक्कत हो रही है तो साउंड कैसा होगा। चलो हम दूसरे वाला प्ले करते हैं। तो हम चेक कर चुके थे VX7 वाला स्पीकर जो ये रहा,